नमस्ते दोस्तों, आज हम तिरुपति कंप्यूटर में एक धमाकेदार गेमिंग पीसी असेंबल करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं इसमें हमें क्या क्या मिलता है। AMD Ryzen 5 9600X CPU, MSI B650MA Wi-Fi मदरबोर्ड, Corsair 16GB DDR5 6000 MHz RAM, ADATA Legend 801TB NVMe SSD, Gigabyte P750 GM 18 Plus Gold PSU, Asus AMD Radeon RX 9060 XT graphic card, ANT eSport IC612 air cooler, ANT eSport MK3200V2 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड, Samsung 2K गेमिंग मॉनिटर और ये रहा हमारा चमचमाता हुआ ANT eSport का गेमिंग कैबिनेट 6 फैन फुल एयर फ्लो के साथ में। तो कब आ रहे हो अपना चॉइस का गेमिंग पीसी बनाने? और कहीं नहीं, हमारे ही न्यू पैनल में तिरुपति कंप्यूटर्स में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए।